दोस्तों यहाँ पे गेम चल रहा होता है। अगर जो भी इस बॉल को इस लंबे में से पार कर देगा तो उससे बहुत बड़ा इनाम दिया जाएगा। अब देखना ये है कि कौन सबसे पहले इस बॉल को डालता है। तो सबसे पहले ये दोनों आता है। ये दोनों में से कौन सबसे पहले बॉल को डालता है। लेकिन उससे देखने से पहले आसमान से रोटियां नहीं आती, वो बाप तुम्हें जिंदा रखने के लिए वो अपनी जिंदगी से लड़ता है। तो आज उस बेचारे बाप के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना। और जिसका दिल सच में पत्थर है वो कृपया वीडियो यही छोड़ दे, साथ अपने पापा के किए ये बाला इमोजी जरूर सेंड करें। दोस्तों लास्ट में ये लड़का बॉल को डाल देता है।